तो गाइस अभी हम लोग हैं विक्रोली में LNW कंपनी में काम करने आया हूं और आप लोग देख सकते हैं कि ये व्यू कितना बड़ा प्रोजेक्ट है। ये जो बिल्डिंग है ना भाई, ये पूरे 25 महले की बिल्डिंग है और जो अभी मैं खड़ा हूं वो 7वां फ्लोर है और अभी मेरे को 14वें फ्लोर पे जाने का है। वहाँ पे मेरा कंस्ट्रक्शन का कास्टिंग चालू है। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है मुंबई में इसलिए मुंबई को दो सपनों का शहर कहा जाता है। आप लोग को दिखाता हूँ व्यू, ये देखिए व्यू, ये व्यू देख सकते हैं भाई। इधर भी है, ये तो और ही गजब है। ये जो पिलर दिख रहा है ना भाई, ये वाला पिलर, ये तो बहुत ही ऊपर है भाई। ये देखिए।